ये इटाला मेट्रो स्टेशन है यहाँ, और ये दिल्ली सरकार का क्या नाम है टॉयलेट है, सुलभ टॉयलेट। और यहाँ एक ये बच्चा है छोटा सा, और ये क्या नाम है सफाई कर रहा है। और ये जो सफाई कर रहा है ये इसको 10 रुपये देता है डेली। रोज़ साफ़ करते हो क्या बाबू? तुम रोज़ साफ़ करते हो ना 10 रुपये में? ना वो मालिक अभी। हाँ, वो मालिक साफ़ कराता है ना 10 रुपये में ना, डेली साफ़ कर। रोज़ साफ़ करते हो? दोनों साफ करते दोनों? कितना रुपया लेते हैं? एक आध बच्चा और है इसके साथ में। कितना पैसा लेते हैं तुमसे? मालिक कितना पैसा देता है आपको साफ़ करने का? एक भी नहीं दे। वो अभी बोले थे 10 रुपये, हम भी देंगे 10 रुपये। कितना रुपये देते हो बताओ? मालिक कितना रुपया देता है? एक भी नहीं देता। एक भी नहीं देता, तब तो क्यों साफ़ करते हो तुम? पैसा देता, अभी तो बोले थे 10 रुपये देता है मुझे। सही सही बताओ तो हम भी देंगे 2 रुपये। बताओ, रुको 1 मिनट, रुको 1 मिनट। साफ़ करते हो डेली ना, इसको भी करते हो उसको भी करते हो, तो मालिक कितना रुपया देता है सही बताओ? 50 रुपये देता है डेली का, और तुम साफ़ करते हो दोनों बाथरूम। अच्छा ऐसा है। तो ये देखो ये बच्चा है, और यहाँ के दिल्ली सरकार की मतलब ये क्या नाम है शौचालय है, और ये डेली बच्चा साफ़ करता है ये शौचालय, इसको 50 रुपया दिया जाता है। ये है दिल्ली सरकार की असली फेस। यहाँ लोग आते हैं, लोग टॉयलेट छोटे से बच्चे से साफ़ करा रहे हैं, और यहाँ जो बैठते हैं ये क्या नाम है, ये इसको 50 रुपये देते हैं डेली। ये बंदा साफ़ करता है, इतना छोटा सा बच्चा।